पानी पूरी के साथ में जो आलू मसाला दिया जाता है वो ठेले पर किस तरह से बनाया जाता है। तो यहाँ पर इन्होंने सबसे पहले आलू को छील के लिया है, देखिए इस तरीके से, और इसके बाद में और हाथ से ही इसके टुकड़े करके लेने हैं। इसका बिल्कुल हलवा नहीं बनाना, इसकी गुठलियाँ रहनी चाहिए, इतना इसको स्मैश करना है। देखिए, अगर आपने इस सीरीज़ की तीखे पानी की रेसिपी नहीं देखी तो ज़रूर देखिए, और इस वीडियो के बाद में आने वाली है मीठे पानी की रेसिपी।